अस्सलाम वालेकुम। ये हमारी लाल बजर साइट है जहां हमने रूफ के साथ साथ हॉल का इंटीरियर वर्क भी किया है। जितना बेहतरीन इसका रूफ बना है उतना ही शानदार इसका इंटीरियर लुक भी निकल कर आया है। आप खुद इसकी फिनिशिंग देख सकते हैं। अगर आपको भी किसी भी तरह का रूफ या इंटीरियर का काम करवाना हो तो हमसे राब्ता करें। हम आपको बेहतरीन डिजाइन और हाई क्वालिटी काम की गारंटी देते हैं।